आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 6 एनिमल्स एंड बर्ड्स. लुक एट दिस पिक्चर. दिस इज अ dog as we can see in our street and home, a rat, a street in a home, a duck in a pond, a sparrow in our roof and trees, a hen in the farm, a cat in our house, a donkey in a farmer home, or we can say donkeys in the field, a crow on the tree, a frog in the well. Which of these animals put them out? Which of these animals put them out? Which of these bird put them out? So हमने क्या क्या देखा यहाँ पे? डॉग, रैट, चूहा, बत्तख, स्पैरो, मुर्गी, बिल्ली, गधा, क्रो, फ्रॉग. मैच द पिक्चर विद द वर्ड. स्पैरो, स्पैरो मीन्स गौरैया, तो गौरैया को हम गौरैया से मैच कर देंगे. वेयर इज गौरैया? हेयर इज गौरैया, इसको इससे मैच कर देंगे. ओके. हॉर्स, घोड़ा का ये रहा. स्वान, ये रही. कैट, ये रही. बफलो, ये रहा. से द नेम ऑफ दिस एनिमल्स एंड बर्ड. एनिमल में हम लिख सकते हैं, एनिमल में डॉग, रैट, कैट, माउस. और बर्ड में स्पैरो, ईगल, पिजन, पैरट, पिकॉक. यहाँ पे एम में तो आप इसे प्रैक्टिस करने घर पे एम लिखने की, एन लिखने की, और लिखने की.